सोए हुए व्यक्ति कई बार अपनी नासिका से तीव्र ध्वनि निकालते हैं। खर्राटे लेने वाले के साथ सोना कितना दुखद होता है ना, क्योंकि वो नहीं जानते कि उनके खर्राटे औरों को पीड़ा दे रहे हैं। बस खर्राटों के भांति ही होता है हठ, क्रोध, लोभ और अपमान का भाव। जो दूसरा करे तो चुभते हैं और स्वयं करे तो आभास तक नहीं होता। इसलिए जब भी मन में बुरे विचार आए, जब भी हठ, क्रोध आदि भाव बाहर आए, तो एक क्षण के लिए आपके प्रकोप को भोगने वाले का सोचना। फिर देखिए आप और संसार कितना सुंदर और कितना शांत हो जाए।